ये लो जी, ये एडवोकेट रिपु दमन बुरा साहब और साथ में इनकी पत्नी है प्रीति जी, बहुत ही बढ़िया। और अभी हम चल रहे हैं मस्त सरसों के खेत के साथ। पहले सरसों के खेत दिखा देता हूँ मैं आपको। ओहो ब्यूटीफुल, पूरे ट्रैक में आनंद लेते हुए सुबह की सूर्य की किरणें पहाड़ियों में से। और ये खेती है, इसमें प्याज लगा रखे हैं, लहसुन है, और आगे ये पहाड़ियों के नीचे मस्त सभी मेडिसिनल प्लांट्स हैं इस एरिया में। यहाँ का फेंसिंग ऑर्गेनिक, ये ऑर्गेनिक इसकी मेहरबानी से साहब। इसको भले ही गोबर बोलते हैं, परंतु ये बड़े काम की चीज़ है। ये देखिए सभी के चेहरे पे मुस्कान है, क्योंकि सब नेचर की गोद में आए हुए हैं। सब अपने कोठी बंगले छोड़ के और बड़े बड़े हाईवेज को छोड़ के हैं। और दूसरी बात यह है कि कुछ सीनियर सिटीजन आपने ठीक है काफी दिनों बाद प्योर दूध पी के तो घर में वो चार दीवारियों को छोड़ के और अपने पोता पोती और बहुओं के उससे बचने के लिए यहाँ पर आनंद उठा रहे हैं। जिस तरह से हमारा एक ग्रुप है TTT ट्रैक टाइटन्स ऑफ ट्राई सिटी, तो उसमें सभी ऐसे ही आनंद लेते हैं हर संडे। आज हमारा ग्रुप आया नहीं है, परंतु उसमें कभी कभार सुनने को मिलता है सीनियर लेडीज़ बोलती हैं कि हाँ तो मज़ा आ गया, तो घर पे न बहू कान खाने वाली न पोता पोती खाने वाले हैं। ये मेरे को लग रहा है अभी स्लोली खुल जाएंगे, कहीं न कहीं से तो ऐसा समाचार मिल जाएगा मेरे को। काम आई आज। हाँ हाँ सांसें कम आई है। हाँ, नारी शक्ति का आज इतना वो नहीं है कि प्रकोप कि है, नारी शक्ति कम है हमारे ग्रुप में। तो कभी ज़्यादा हो जाती है तो हम चुप रहते हैं। थैंक यू।